बारिश के चलते आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बारिश के चलते जनपद में नदियों का जलस्तर लगातार खतरे के निशान से ऊपर चल रहा है। नदियों का जलस्तर बढ़ने से नदियों का पानी गांव से लेकर सड़कों तक फैला हुआ है, जिसके चलते लोग घरों में बैठने को मजबूर हैं। उत्तराखंड से जनपद की सीमा को जोड़ने वाले काशीपुर हाईवे पर जगह जगह पानी के चलते सड़कें जलमग्न हो गई हैं, जिस कारण यातायात भी ठप हो गया है। मुरादाबाद जनपद के सिविल लाइन थाना क्षेत्र स्थित इस्लाम नगर मोहल्ले से लेकर काशीपुर रोड तक सड़कें बाढ़ के पानी में जलमग्न नजर आ रही हैं। पिछले 3 दिनों से जनपद में लगातार हो रही बारिश और पहाड़ों में बारिश के चलते जनपद में बहने वाली नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। रामगंगा, ढेला और गागर नदी का जलस्तर बढ़ने से देहात क्षेत्रों में दर्जनों गाँव बाढ़ की चपेट में है। उत्तराखंड से जोड़ने वाला काशीपुर हाईवे भोजपुर और ठाकुरद्वारा थाना क्षेत्रों में कई किलोमीटर जलमग्न हो चुका है। रामगंगा जलस्तर बढ़ने से शहर के रामगंगा विहार कॉलोनी में रहने वाले लोग दहशत में दिखाई दे रहे हैं और बाढ़ की आशंका से लोगों की नींदें उड़ी हुई हैं। रामगंगा का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है और कालागढ़ डैम से लगातार पानी छोड़े जाने की सूचना प्रशासन को दी जा रही है। रामगंगा के अलावा ढेला नदी भी उफान पर है और भोजपुर पीपलसाना के अलावा ठाकुरद्वारा के कई गाँव में पानी अपना कहर बरपा रहा है। जनपद के देहात क्षेत्रों में जलमग्न सड़कों पर लोग अपने वाहन लेकर सफर कर रहे हैं, जिससे चलते हादसे की आशंका भी बनी हुई है। प्रशासन ने लोगों को अलर्ट कर एहतियात बरतने के निर्देश दिए हैं। साथ ही बाढ़ चौकियों को अलर्ट मोड पर रखा गया है। कहाँ दीवारें गिर गई, लैट्रिन गिर गई और जो गाय के लिए टीन डाली थी वो सब गिर किस वजह से? पानी की वजह से। पानी बरसात का, बाढ़ का? बाढ़ के पानी से। कौन सी गंगा आती है यहाँ पे? ये रामगंगा। ये क्या गंगा है? ये कौन सा गांव है? मलकपुर फैमिली। अच्छा, इसके अलावा भी और बहुत सारे गांव हैं जिसमें पानी है जी। कितने गांव ऐसे हैं जो बाढ़ की वजह से परेशान है? जैसे मनीमपुर, गंगाधरपुर, मलकपुर, दरियापुर, चावड़, सुल्तानपुर और क्या बोलते हैं ये गुलरिया, मुस्ताबाद, मीरपुर है, हाँ, मंडियो, बिठवाठेर। कब से बाढ़ आ रही है? ये सब कल से है, कल रात 3 बजे से। आज ज्यादा बढ़ा है पानी? आज ज्यादा बढ़ा था। कोई चेतावनी दी गई थी? ऐलान हुआ था? ऐलान हुआ था जी। रात हुआ 10 बजे। हाँ। तो आपने घर खाली कर दिया? नहीं, घर खाली करके कहाँ जाएंगे? सबके घरों में फैमिली है, अपनी फैमिली लेके, गाय भी है और भी सामान भी है, और गाय कहाँ सब अभी पानी में ही है सब? जी, सब वहीं है। कितने गांव इस बाढ़ के पानी से प्रभावित होंगे? 15 कब से स्थिति बनी हुई है? 3 दिन से स्थिति बनी हुई है। तो किस तरह का नुकसान हो रहा है लोगों को? नुकसान काफ़ी गाँव जो है ये धान वान का नुकसान है और गन्ने में सभी फसल को सभी नुकसान है लगभग। यहाँ के ये गांव किसका आप बता रहे थे? किसी विधायक के रहने वाले हैं उनका? ये विधायक ग्राम कृषि उनका है। किसी तरीके की कोई सुविधा वगैरह अब तक तो कोई सुविधा नहीं। कोई आया देखने अधिकारी? हम तक कोई अधिकारी नहीं। क्या नाम है आपका? डॉक्टर लगी।